हेलो फ्रेंड, आप सब अच्छे होंगे एंड आपके डॉग्स एंड पपीज़ भी अच्छे होंगे। तो वेलकम हमारा राना डॉग केयर यूट्यूब चैनल में। जैसे कि हम हेल्थ केयर एंड फॉर सेल की वीडियो लाते हैं, तो चलिए हम एक टॉपिक पे कवर करते हैं आज की वीडियो जल्दी से। जैसे कि आपका डॉग अगर पपी एंड खाना नहीं खा रहा, गर्मी का मौसम है, तो आप उसके टेम्परेचर जरूर देखें और डिवॉर्मिंग का ख्याल रखें कि उसके आंखों में कीचड़ गंदी चीज़ें ना हो रही हो, तो आप उसे डिवॉर्मिंग करें। और डिवॉर्मिंग के साथ साथ आप उसे मल्टीविटामिन, कैल्शियम और लीवर टॉनिक तो मेन पॉइंट है, तो लीवर टॉनिक जरूर दें, जिससे कि आपका डॉग अच्छे से खाना खाएगा, भूख लगेगी और डाइजेस्ट भी होगा। और शाम को इवनिंग टाइम में अच्छे से उसकी डाइट प्लान करें, क्योंकि गर्मी में कम खाते हैं। तो डॉग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।